हेलो दोस्तों, तो मैं आपके लिए एक वीडियो फिर से लाया हूँ और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप अपने म्यूज़िक को और इफेक्टिव कैसे कर सकते हैं। तो मैं आपको एक ऐप बताऊँगा, सॉरी ऐप नहीं, यूट्यूब पर ही बता दूँगा कि आप कैसे अपने साउंड को 3D साउंड बना सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन यूट्यूब पर जाते हैं और यूट्यूब पर यहाँ पर सर्च करना है 3D और ये 3D आप देख रहे हैं 3D साउंड, सर्च कर देना, इसी को सर्च कर देना है। और जैसा कि आप दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर अलग अलग टाइप के सभी गाने आ सकते हैं। यहाँ पर देखो ये लिखा है 3D साउंड, ये दिलबर पिक्चर का है, पता ना कौन सी पिक्चर का है, पता नहीं है, पता नहीं है, शांत रहे। तो चलो, और ये भूत दिख रहा है अलग, सब ये 3D है। देखो ये संजू पिक्चर का है, तो मैं इसी को देख लेता हूँ। चलो, और जब आप इस वीडियो को सुनोगे तो ऐसे सुनोगे तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर अपन नीचे जो लीड सिस्टम दिया रहता है, एयरफोन या हेडफोन कुछ भी लगा दो और इसको कान से लगा लो और फिर सुनो तो बड़ा ही 3D इफेक्ट आता है। और बाद में मुझे कमेंट करना, शेयर करना। बाय बाय।